Up next, we have tag number 17 on stage.
Thank you very much, Khushi and Aparajita. Now moving forward, get ready to be captivated by the incredible talent that we have in store for you. As we embark in this dance journey together, a huge round of applause, audience. Everyone say together with me, system!
Thank you. Please appreciate them with a huge round of applause. Mishti Doi aur Durga Puja jahan ki hai pehchan. For more energetic performances, we would like to hand over the stage to the next set of anchors. Thank you so much, everyone, for being such a lovely audience. Culture from south of India in a beautiful dance performance. We welcome on stage Divine Folk with a huge round of applause. हाय चक्का चक्क चक्का चक्क है तू हाय चक्का चक्क चक्का चक्क हूँ मैं
हाय चक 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 है तू, हाय चक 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 हूँ मैं, टपटी तो लहरी सी लड़के की लहरी सी, मेरी जैसी चाहिए तेरे जैसे को, फूलों वाली डाली भी हूँ चुम्मा भी हूँ वाली भी हूँ, बोलो कैसे चाहिए तेरे जैसे को, पलंग तू उठता पहली रात, सारा मोहल्ला करता वार, पूरी चार में बरसात, कौन वहाँ था किसके साथ, संगम से बन जाता मधुर संगीत, अंतरात्मा को आवाज दिए की जाती सुरों की साधना, संगीत में जीवन बनाकर होती ईश्वर की आराधना, होती ईश्वर की आराधना। तो इन्हीं सात सुरों का तालमेल बिठाकर आ रहे हैं हमारे गायक एवं गायिका द मेलोडियस वाइब्स।
बार जोरदार तालियां बजा दीजिए। नाच गाना तो देख लिया, देख ली हुनर की बहार। नाच गाना तो देख लिया, देख ली हुनर की बहार। तो आइए अब ले चलते हम आपको अपने प्यारे से पहाड़। So with these lines, please welcome on the stage our next group, Atulya, showcasing a Garhwali dance. Please welcome them with a huge round of applause. Meri Nirmala hasne ki lene, Meri Nirmala hasne ki lene. Oh boji, ghaslio, ghaslio, aur ghaslio, kadin tale ghasla? Kile, ke bhiyo? Sun mein aero, daju sahab, chhod chhad bhiyo, ghar huyegi. Jaise nahi jane imri, jabhatle balu, bakwasa balu. नहीं जाने अमी तो सब घर बटी परदेश जानी कमू ना लीजिए और ये परदेश बटी घर उन लाग रहा all the contestants who have made it to the final round and the ones who couldn't
event, we want to commend you for the incredible effort and dedication you put into this competition. The world is full of diamonds and gems, and we are having a lot of them here today to build this event. With this, we would like to welcome our esteemed panel of judges, Dr. Ashish Khare from Engineering Department, Dr. Nitin Pandey from Computer Science Department, Mr. Sumit Joshi from FHM Department, Mrs. Sugandha Joshi from FCPM Department, Ms. Karuna Dhondial from FPS Department, and Ms. K. Kasha Khan from Education Department. Today, our judges will help to decide the title holders of Abhinandan 2023. So let's have a huge round of applause, audience. Let us remind the contestants that each participant will be asked one question. Based on the answer given, the participants will be rendered their scores. So without any further ado, I would request tag number 8 to please come on the stage. What is success according to you? Thank you for the question, sir. According to me, success is not about achieving numbers or fame. It's about having your inner peace and providing to your loved ones. And success could be different for different people, but I believe that success is just being around people you love and just being with them forever and giving them what they really desire for. Thank you very much, sir. Thank you, dear. Thank you. I would request Dr. Nitin. Okay. So my question is for you. What's inspired your choice of outfit and walk style for today's ramp walk? Your personality. I'm both extrovert and an introvert. So. Okay, you got the question. Question is that what inspired your choice of outfit and walk style for today's ramp walk? And how does it reflect your personality? Deepika Padukone. No. आपने जो ये outfit पहन रखा है और आप ramp walk कर रही हैं, तो आप इससे inspired कैसे हुए? Because of my seniors. Ramp walk में मतलब ramp walk मतलब आपको किसने इंस्पायर किया, आप कैसे इंस्पायर हुई रैंप वॉक करने के लिए और इस आउटफिट के लिए? सो मेरी सीनियर्स ने मुझे इंस्पायर करा रैंप वॉक के लिए. मैं मैं बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट भी हूँ और एक्सट्रोवर्ट भी हूँ, और सीनियर्स ने मुझे मोटिवेट किया ये मतलब पार्ट लेने के लिए. एंड आउटफिट बिकॉज मेरी मॉम जो हैं वो रिवीलिंग ड्रेसेस उतना पसंद नहीं करती हैं, तो इस वजह से मैंने थोड़ा अपने तरीके से इसे पहना है. थैंक यू सर. आई रिक्वेस्ट मिस्टर. गुड इवनिंग. गुड इवनिंग सर. हाउ आर यू? आई एम गुड. फाइन. सो आर यू कंफर्टेबल इन हिंदी और इंग्लिश? Okay, fine. So I'll go in English. Do you understand what is crystal ball? Yes, sir. Okay. So my question to you is, what would you like to know if you get a crystal ball that could tell you the truth, and why you want to know that only? Well, I would like to ask about my drawbacks, about in which I lack, because we don't get true people around us very easily. People are fake more nowadays. So if I get a crystal ball, I would love to know about my errors, my drawbacks, so that I could work on it. Okay, if you will get to know your drawbacks, you will work on it. Yes. Okay, thank you very much. Thank you, sir. I would start number 15. Thank you, ma'am. Good evening. Good evening. The question to you is, explain the meaning of success and failure in your own words. Thank you for the question, ma'am. Well, any fame at all, according to me, success is that
कि हम उस पोजीशन पे पहुंच जाएं जहां पे हमें अपने आप को अपनी सक्सेस को प्रूव करने के लिए किसी भी मटेरियलिस्टिक चीज़ की ज़रूरत ना पड़े, जहां पे हम खुद को अपनी पोजीशन से अपने उस मकाम से डिस्क्राइब कर सकें कि लोगों को हमें दिखाने की ज़रूरत ना पड़े कि हमारा आउटफिट, हमारे एक्सपेंसेस, हमारी ब्रांड्स जो हमने वियर किया हुआ है उसकी ज़रूरत ना पड़े, कि हमारी पोजीशन ही काफ़ी हो ये बताने के लिए दैट वी आर सक्सेसफुल एंड ऑल्सो अ इनर पीस एंड फेलियर. फेलियर मेरे लिए तब तक नहीं है जब तक मैं किसी सिचुएशन पे गिव अप ना करूं, और जहां मैं किसी सिचुएशन पे गिव अप कर जाऊं दैट इज फेलियर फॉर मी. थैंक यू मैम. आई रिक्वेस्ट मिस करुणा डोंडियाल मैम टू प्लीज. आर थ्री क्वालिटीज दैट मेक्स और कैन मेक समवन बी स्टार इन एनी फील्ड दैट ही और शी चूजेस. स्टार बनना है तो उसकी थ्री क्वालिटीज, सबसे पहले तो उसका डेडिकेशन होना चाहिए. अगर उसका डेडिकेशन उसके अपने प्रोफेशन के साथ होगा तो बन सकता है. दूसरा उसका लव, उसका प्यार उसके प्रोफेशन के प्रति. अगर वो सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए कर रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं है. एंड तीसरा मैम, बिल्कुल कॉन्फिडेंट होना चाहिए. ओवर कॉन्फिडेंस की बात नहीं हो रही यहाँ पे, कॉन्फिडेंस की बात हो रही है. कॉन्फिडेंट रहेगा तो जैसे मैं ये नहीं कहूँगा कि अपने आप की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे और भी बच्चों ने परफॉर्मेंस दी, कॉन्फिडेंट थे लोग, इंटरेक्ट हुए उनसे तो उन्होंने अपना दिया प्रोफेशन. थैंक यू मैम. आई वुड रिक्वेस्ट मिस कैकशा खान. माय क्वेश्चन इज व्हाट वुड बी द फर्स्ट थिंग यू डू इफ रूल्स हैज बीन रिमूव्ड फ्रॉम योर कॉलेज वन डे. थिंग आई विल डू इज ट्राई टू ब्रिंग बैक टू दैट रूल्स. आई मीन अगर रूल्स हट गए तो सब स्टूडेंट्स इसको कॉलेज कम और घर ज़्यादा बनाएंगे, और जो मैं फर्स्ट चीज़ ट्राई करूँगा वो ये होगी कि कॉलेज में वो सेफ और रिस्पेक्टफुल इन्वायरमेंट बना रहे हैं, ताकि कोई भी मतलब घर जैसे इसको ना समझे. दैट्स इट. थैंक यू. यू आर द बेस्ट कैंडिडेट फॉर दिस टाइटल. गर्ल्स यूनिक एंड डिफरेंट इन देयर ओन वे, सीइंग स्टाइल, ऑरा, देयर वाइब्स, देयर स्टाइल, देयर पर्सनैलिटी, everything is particularly very unique. But what I would say I am the best from all of them is because I have the confidence to stand right in front of here defeating all the participants and winning your hearts. I think I have won enough of hearts today. No matter what I lose or I win, it's all about the hearts I win today. So yeah, for me I am the best candidate because I won the hearts and not the minds. So yeah, thank you sir. Good luck. Hi, how are you? I'm fine, sir. Thank you. Okay, first of all, many congratulations to you for journey so far. My question to you is a little similar to the Tag 19 question. What makes you stand out from the other contestants? यहाँ सभी ने अच्छा परफॉर्म किया है आज और लगातार करे आ रहे हैं. इनसे अलग जो मुझे करता है, मुझे लगता है मेरी पर्सनैलिटी, मेरा टैलेंट, और ऑफकोर्स इन सबसे बड़ा हूँ मैं तो वो तो अलग करता ही मुझे. मेन चीज़ ये है कि सर मैं पहली बार कंफर्ट जोन से बाहर आया हूँ, और वो इन सब का रिजल्ट यही मेन काम करता है. इन सब का काम, ये सारे शोज़ का एक मेन काम ये होता है कि आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकले. तो औरों को तो पता नहीं, पर मैं कंफर्ट जोन से बाहर आके मैंने आज परफॉर्म किया है. गाना मैं बाहर भी गाता हूँ, लेकिन जो ये इंट्रैक्शन है आपसे और रैंप और ये सब मेरे डोमेन से बाहर था, तो ये मेरे लिए पहले नई चीज़ थी और मैं बहुत घबरा रहा था, लेकिन मैंने इसको देखो भी निभाया तो मुझे लगता है मुझे मिला. थैंक यू. Thank you very much for sharing the real one. Thank you very much. Each one of you for your valuable contribution to this competition. Your time, expertise and dedication have been instrumental in making this event a success. And with this, we mark the completion of all three rounds of rap. But before that, let's have three cheers for all our contestants. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you. Thank you everyone and stay tuned for the results. Now let's welcome our next pair of anchors with a huge round of applause. Drama aur sirf drama. Are are Rajesh, hum yahan drama nahi, Abhinandan mein hamare freshers ka swagat karne aaye hain. Are ha ha Tanya, mujhe bahut acche se yaad hai. और इसीलिए इन सभी फ्रेशर्स के चेहरों पर मुस्कान लाने के लिए
हमारे कलाकार लेकर आ रहे हैं एक लघु नाटिका जिसका नाम है एजीआई स्किट। मेरा सामान रह गया। बच्चा नारायण दास जी गुरुजी, हाँ। ये नगरी तो दूर से अत्यंत खूबसूरत प्रतीत हो रही है। वाह अद्भुत। देखो बच्चा, इस नगरी से कोई भिक्षा मिले तो भगवान को भोग लगे और क्या। जी गुरुजी, नगरी तो अति सुंदर लगती है, अगर भिक्षा अच्छी मिली तो पैसा ही पैसा होगा। बच्चा गोवर्धन दास जी गुरुजी, आप पश्चिम की तरफ प्रस्थान करें। जो आज्ञा गुरुजी। बच्चा नारायण दास जी गुरुजी, आप पूर्व की ओर प्रस्थान करें। जो आज्ञा गुरुजी। हमें आज्ञा दीजिए गुरुजी। आयुष्मान भव। शिष्य राज्य की ओर प्रस्थान। मुझे तो अरे नहीं, तुम ले जाओ, क्या भाव आप सर। अरे ओ भाजी वाले, भाजी का क्या भाव है। बाबा जी सब टके शेर है। वाह, और मिठाइयों का भाव। यो भी टके शेर है। वाह सब टके शेर। वैसे बच्चा इस भाजी का क्या नाम है। राज्य अंधेरी नगरी। वाह, और तुम्हारे राजा का नाम। राजा बताओ कैसी प्रजा है, अपने राजा का नाम नहीं बताओ। राजा चौपट राजा। वाह वाह, अंधे नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा। बाबा जी कुछ लेना हो तो लो, टाइम खोटी मत करो। चलो एक टके शेर भाजी दे दो। लो बाबा जी। तो आगे देखते हैं। रिलैक्स बॉयज, किसी ने कुछ नहीं देखा। बैक टू योर पोजीशंस। हम हैं आगे राजा चौपट राजा, और ये हमारी सल्तनत है। सिपाहियों जी महाराज, क्या तुम्हें पता है हमारे पूर्वज सूरवीरों के खानदान से ताल्लुकात रखते हैं, और हमारी नसों में तो सूरवीरों का खून दौड़ रहा है। ऐसा भी क्या कर लिया महाराज। ऐसा भी क्या कर दिया। हमारे चाचा जी इतने शूरवीर और इतने बहादुर, एक दिन सुबह उठते ही मगरमच्छ के तालाब में चल दिए। फिर क्या हुआ महाराज। फिर होना क्या था, मगरमच्छों का नाश्ता। सलाम दो जी महाराज। मेरे पर्सनल असाइनमेंट को लेके आओ। अरे महाराज असाइनमेंट नहीं, असिस्टेंट होता है असिस्टेंट। हाँ ठीक है वही वही लेके आओ उसे। दुआई महाराज, दुआई महाराज, ऊपर तो रहिए। हाँ ठीक है, कौन है बुलाओ उसे। दुआई महाराज, दुआई। अरे अरे कहाँ आ रहे हो तुम, छोड़ो। दुआई महाराज, दुआई। यू आर गोइंग वेयर। क्या कहाँ जा रहे हो। दुआई महाराज, दुआई। पर हुआ क्या भाई, चिल्ला क्यों रहे हो। दुहाई महाराज, दुहाई। देखो भाई साहब, या तो तुम रोलो या फिर बोलो, या पहले बोलो उसके बाद रोलो। ये बोलो रोलो बोलो रोलो बोलो रोलो, अब डिसाइड करो तुम्हें क्या करना है। बोल ही लेता हूँ महाराज। अब बोल लो। कल्लू बनिए ने मेरी बकरी मार दी। कल्लू बनिए ने तुम्हारी बकरी मार दी। उससे कितनी बार कहा है कि नॉनवेज ना खाया करे। अरे महाराज क्या हुआ। कल्लू बनिए की दीवार गिरी और मेरी बकरी मरी। ओहो, अब तुम रोलो। सिपाहियों जी महाराज, कल्लू बनिए को हाजिर किया जाए। जी महाराज, कल्लू बनिए हाजिर हो। महाराज खड़ी क्यों करी, इधर दीवार गिरी और इसकी बीवी मर गई। अरे महाराज क्या हुआ। बीवी नहीं बकरी, बकरी में। हाँ हाँ वही वही, इसकी बकरी कैसे मर गई। महाराज इसमें मेरा कोई दोष नहीं,
दोस्त उस मिस्त्री का है जो उसने ऐसी दीवार बनाई कि उसके नीचे बकरी आई और वो मर गई। मिस्त्री की गलती है। सिपाहियों, जी महाराज, मिस्त्री को बुलाया जाए। जी महाराज, तुम जा सकते हो। मिस्त्री हाजिर हो। महाराज, हमने सुन लिया। चोरे मिस्त्री, तूने ऐसी दीवार क्यों बनाई? इधर दीवार गिरी और इसकी बेटी मर गई। महाराज, क्या हुआ? बेटी नहीं, बकरी। बकरी? इसकी बकरी कैसे मर गई यार? महाराज, इसमें मेरा कोई दोष नहीं। चूने वाले ने चूने में इतना पानी मिला दिया कि दीवार गिरी और बकरी मर गई। महाराज, अब चूने वाले की गलती है। जी महाराज, चूने वाले को बुलाया था। जी महाराज, यहाँ खड़े हो जाओ। चूने वाले हाजिर हो। दीवार गिरी और इसकी बकरी मरी। हेलो, अब कोतवाल की गलती है। सिपाहियों, जी महाराज, कोतवाल को लाया जाओ। जी महाराज, तुम यहाँ खड़े हो जाओ। कोतवाल हाजिर हो। अरे राजा, क्या
गेम बजा दो। बजा दो बजा दो। नो माफी नो माफी, सजा तो तुम्हें मिल के ही रहेगी। जला जी महाराज, लगाओ इसे फांसी। महाराज एक प्रॉब्लम आ चुकी है। क्या समस्या है? महाराज फंदे की रस्सी पतली और इसकी गर्दन मोटी हो चुकी है। ये तो वाकई समस्या है। सिपाहियों जी महाराज, नगर में जाके छानबीन करो और जिस व्यक्ति की गर्दन इसमें आ जाए उसे लटका दो फांसी पे। जी महाराज। जी महाराज। जाओ। तो जैसा कि आपने देखा महाराज के आज्ञा अनुसार सिपाही खोजते खोजते सिपाही गंगाधर की कुटिया के पास जा पहुंचे। चले क्या? गर्दन तो मोटी है बड़ी, इसे सही रहेगा। अरे रुको मैं जरा चेक कर लूं। हाँ यही सही व्यक्ति लग रहा है, इसी को ले चलते हैं। चल चल, तेरे को राजा ने बुलाया है। अरे ऐसे ही बोल दे। अरे भाई मेरा दोष क्या है और तुम कौन हो, मुझे कहाँ ले जा रहे हो? अरे तेरा दोष इतना है कि तेरा पेट मोटा और गर्दन पतली है, इसीलिए तुझे महाराज के पास ले जा रहे हैं। चल बे चल महाराज के पास। तब दुहाई परमेश्वर दुहाई, मैं नहात ही महाराज आ रहा हूँ। अरे भाई सुनो भाई, मेरा दोष क्या है मुझे ये तो बताओ। अरे महाराज के पास चल, तू महाराज के पास ही फैसला हुआ तेरा। सिपाही गोवर्धन को लेके राजा के दरबार की ओर प्रस्थान करते हुए। उधर जाओ उधर। बोले थे वैसा है, हम लेगा आज। कहाँ है वो? ले रहा महाराज। अरे महाराज ये चश्मा ऊपर कीजिए। हाँ क्या नाम है तुम्हारा? महाराज की जय हो। महाराज मेरा नाम गोवर्धन नाथ है। चला देखो अगर इनकी गर्दन इसमें आती है तो इन्हें लटका दो फांसी पे। अरे रुको रुको महाराज, मेरा दोष क्या है मुझे ये तो बता दो। तुम्हारा दोष ये है कि तुम्हारी गर्दन पतली है, इसमें आ गई तो तुम्हें फांसी लगेगी। ये कहाँ का न्याय है महाराज? यहाँ का है। चला लगाओ फांसी ने। अरे रुको। अच्छा चलो तुम्हें एक आखिरी इच्छा देता हूँ मैं, मांगो। महाराज मैं अपने गुरुजी को बुलाना चाहता हूँ। ये भी ठीक है। सिपाहियों जी महाराज, इनके गुरुजी को लाया जाए। जी महाराज। गुरुजी हाजिर हो। गुरुजी प्रणाम। अरे बच्चा तेरी ये क्या दशा है? गुरुजी महाराज हमें बेवजह फांसी में चढ़ा रहे हैं, कुछ करिए हमें बचाइए। हाँ कुछ तो करना ही पड़ेगा। महाराज की जय हो। हाँ ठीक है ठीक है। महाराज क्या आप जानते हैं क्या कि अभी फांसी पे चढ़ने का अत्यंत शुभ मुहूर्त आ रहा है? अच्छा इसमें भी शुभ मुहूर्त होता है? हाँ क्योंकि जो अभी फांसी पे चढ़ेगा वो स्वर्ग में जाएगा। महाराज स्वर्ग? महाराज मैं चढ़ूंगा। महाराज मैं जाऊंगा। मैं जाऊंगा मैं जाऊंगा मैं जाऊंगा। यहाँ का राजा कौन? मैं अमीज में रह ले तू। सॉरी यहाँ का राजा मैं, तो स्वर्ग भी मैं ही जाऊंगा। जल्ला लगा दो फांसी मुझे। राजा स्वर्ग की ओर प्रस्थान करते हुए। आशा करते हैं आपको हमारी ये छोटी सी प्रस्तुति पसंद आई होगी। धन्यवाद। चौकट नहीं पोपट जरूर था। आप सभी के हंसते चेहरे बता रहे हैं कि आप सभी को हमारे स्केट बहुत पसंद आई है, तो एक बार फिर से जोरदार तालियां हो जाए हमारे कलाकारों के लिए। Now, how about a little retro feeling now and then? Yes, of course, Rajesh. It should be there.
Yes, indeed, this program is missing some flavor. It definitely is. So, to recreate the lost moment in memory, we would like to invite our retro group. So, audience, please welcome them with a huge round of applause. The next pair of anchors. Thank you everyone. आज मुश्किलों को हराते हैं. चलो आज दिन भर मुस्कुराते हैं. With this, I Rishabh and I Yamini. Moving towards our cultural event. Dr. Abdul Kalam sir rightly said, the best brains of the nation may be found in the last benches of the classroom. But backbenchers' life is full of excitement and adventure, as it is of finding new tricks to pass tomorrow's exam. And to represent that venturesome life, we would like to welcome the Backbenchers Dance Group. So,